टकाय। हरे और नीले कलर की इस पक्षी को टकाय के नाम से भी जाना जाता है। दिखने में काफी ब्यूटीफुल इस पक्षी का शिकार करने से इसकी जनसंख्या में काफी गिरावट आई है और वहीं इंसानों की बढ़ती आबादी के कारण इसका घर भी नष्ट होने लगा था, जिसके कारण साल 1998 में इसे विलुप्त मान लिया गया था। लेकिन करीब 50 सालों के बाद मार्चिसन माउंटेन के इलाकों में घास के मैदानों में देखा गया, जो कि अब इनको न्यूजीलैंड के फेयरनल नेशनल पार्क में देखा जाता है। आपको बता दें कि ये पक्षी अपने इतना सुंदर पंख होने के कारण भी ये उड़ना पसंद नहीं करती है। ये पक्षी अपने पंखों का इस्तेमाल अपने पार्टनर को रिझाने तथा अपना एग्रेसिव रूप दिखाने के काम में लाती है। फिलहाल इसका कुल जनसंख्या लगभग 400 की है। इसी के कारण इस पक्षी को विलुप्त होने वाले जीवों में शामिल किया गया है।